ये है दोस्तों महिंद्रा की मैक्स HD 2.0 नई गाड़ी है BS6। 2 टन गाड़ी माल वजन पास करती है। 2 टन का पेलोड है। और अब बॉडी देख सकते हो 10 फुट लंबी है। कितनी लंबी बॉडी है गाड़ी की लुक से ही पता चलता है। देखो कितनी लंबी गाड़ी है। 2 टन तो गाड़ी पास करती है। 10 फुट लंबी है। 3 बंदों की सीटिंग कैपेसिटी के साथ आती है। वेरीफाइड है, सर्टिफाइड है। ऐसे कि क्या करते हैं, कई बार पुलिस वाले तंग करते हैं कि मान लो चालान काटने लग जाए, तो उसका कोई रिस्क नहीं है। जैसे मान लो 3 बंदे बैठे हों तो भी कोई चक्कर नहीं। इस गाड़ी पर चल रहे दिवाली ऑफर्स के बारे में जानने के लिए हमें चैनल को फॉलो कर सकते हो, या फिर अपने नज़दीकी महिंद्रा ऑथराइज्ड डीलर से कॉन्टैक्ट कर सकते हो और अब महिंद्रा HD 2.0 की सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो।